ख्वाब में एयर कंडीशनर देखने की ताबीर। अगर कोई शख्स ख्वाब में एयर कंडीशनर देखे तो ये ऐशो आराम मुयस्सर आने की दलील है। मज़ीद ख्वाबों की ताबीर की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें।